दोस्तों मैं जस्ट अभी सो के उठा हूँ और आपको पता है सुबह उठते ही ज्यादा क्या ही खपेगा, तो हाँ सही बात है, सुबह सुबह कहाँ इतना खापेगा। ये हल्का फुल्का नाश्ता कर रहा हूँ। बस मैंने ये थोड़ा सा अच्छा, हल्का फुल्का कर रहा हूँ। बस मैंने ये थोड़ा सा अपने लिए पास्ता बनवाया एक थाल इसमें, और ये है थोड़ा सा एक थाल में। तू ना मानना है भाई, जब तक तेरी गांड नहीं चलने की बढ़िया करके, जब तक तू होश नहीं लेना। और ऐसी चलेगी किसी डॉक्टर से भी बंद नहीं होने की।